सो हाय फ्रेंड, वेलकम टू यू। एक सीपीयू को असेंबलिंग करेंगे। पहले देखिए, ये जो मेरे पास है SMPS, इसमें प्रोसेसर है, SSD है, मदरबोर्ड ए है, रैम ए है और ये मेरा कैबिनेट है। तो फर्स्ट कैबिनेट को एक बार ओपन कर लेते हैं। इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। इसको हम ओपन करेंगे। दो स्क्रू है इधर, इसको खोलेंगे, ये ओपन हो जाएगा। ऐसे ओपन हो गया। इसके बाद हम SMPS को खोलेंगे। SMPS को ऐसे बिठाएंगे। इसमें कैबिनेट में स्क्रू होता है, एक बार देखिए स्क्रू कहाँ पे है। हाँ, यही स्क्रू है कैबिनेट का। इसको निकाल लेते हैं। SMPS को फास्ट बिठा देते हैं। स्क्रू है इसमें, यहाँ से स्क्रू ले लेते हैं। ये जो मोटा वाला जो स्क्रू होता है यही SMPS का होता है, ये वाला। तो SMPS में 4 स्क्रू लगेगा, 2 3 और एक स्क्रू कहाँ है, ये इधर है। सो SMPS को 4 स्क्रू को हम लगा देंगे। बिल्कुल टाइट कर देंगे। टाइट कर दिया, SMPS हो गया। इसके बाद हम कैबिनेट में इसमें देखिए जो स्क्रू है, एक बार आपको दिखाता हूँ। स्टिल ये जो स्क्रू है, इसको हम एक बार कैबिनेट पे बिठा लेते हैं। ये वाला देखिए फिट हो गया। और भी स्क्रू है, हम इधर भी बिठा लेते हैं। एक बार देखिए, इधर कुछ नहीं है अभी। इधर देखिए, ये कुछ नहीं है, तो हम इसको बिठा लेंगे। इसको हम टाइट कर देंगे, ये दोनों को प्लस से।
टाइट कर दिया। अभी हम जो कैबिनेट का इधर का जो पोर्शन होता है इसको हम निकालेंगे। सो अभी मदर बोर्ड को अनबॉक्स करते हैं। इसमें ये जो बोर्ड है इसका ड्राइवर है, शाटा केबल साइड कैबिनेट का कवर होता है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी मेरे को 3D शाटा केबल नहीं चाहिए, इसको चाहिए अभी। बोर्ड को निकाल लेते हैं। बोर्ड देखिए एकदम सील है, इसको निकाल लेते हैं। पैकेट भी नहीं चाहिए। बोर्ड को निकाल लिया। VGA है, इसको ओपन करना होता है क्योंकि VGA कनेक्टर यहाँ पे है, लैन भी यहाँ पे है। तो इसको मैं तोड़ देता हूँ। लैन कनेक्टर भी यहाँ पे है, या और कुछ नहीं करना पड़ेगा। मेरा बोर्ड में तो HDMI नहीं है तो इसीलिए इसको रहने देते हैं। ये ऐसे बिठाएंगे। देखिए बिल्कुल फिट हो गया, बिल्कुल फिट हो गया। सो इस बार हम बोर्ड को एडजस्ट करेंगे। बोर्ड में पहले तो CPU सॉकेट को खोलेंगे, कवर को खुला। CPU सॉकेट को ऐसे जो लॉक होता है इसको ऐसे खोलना होता है। अभी प्रोसेसर को बिठाएंगे। मेरा पेंटियम का प्रोसेसर है, इसमें मेरा प्रोसेसर आता है और प्रोसेसर का फैन भी इधर है। ये मेरा इंटेल का CPU फैन है। प्रोसेसर को हम बिठाएंगे। एक बार लॉक टू लॉक, एक बार देखिए यहाँ पे एक लॉक है, यहाँ पे एक लॉक है। इसको हम लॉक से लॉक को बिठाएंगे, ये वाला लॉक कर देंगे। अभी फैन को बिठा देंगे। फैन का जो 4 लॉक होता है उसको हम टाइट कर देंगे बिल्कुल। देखिए फैन का जो केबल है, बोर्ड में फैन कनेक्टर आएगा, मदरबोर्ड में यहाँ पे देखिए कनेक्टर है। तो ये केबल को यहाँ पे लगा देंगे। अभी हम रैम को अनबॉक्स करते हैं। मेरा 4 GB का रैम है, DDR3 का। रैम स्लॉट में इसको बिठा देते हैं। उसके बाद हम बोर्ड को लगाएंगे।
स्क्रू को लगाएंगे। मेरा स्क्रू ड्राइवर में मैग्नेट नहीं है, इसीलिए इसको लगाने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। आपके स्क्रू ड्राइवर में अगर मैग्नेट होगा तो स्क्रू बिल्कुल नहीं हिलेगा। अब हमें ये वाला जो केबल होता है, एक केबल ये जो सामने ऑडियो का पोर्ट होता है, इधर देखिए सामने एक ऑडियो पोर्ट है। तो ये जो केबल होता है इसमें ऑडियो लिखा है, ये ऑडियो का केबल है। इसमें देखिए USB लिखा है, ये USB दो USB पोर्ट का ये केबल है, ये केबल है। ये फ्रंट पैनल का केबल होता है, मतलब ये जो पावर स्विच है, ये दोनों का फ्रंट पैनल जो होता है, जो LED लाइट है, ये सब कनेक्टर यहाँ पे है। तो हम लोग देखते हैं मदरबोर्ड में हम कैसे इसको बिठाएंगे। देखिए मदरबोर्ड में शायद आपका ऑडियो लिखा आएगा। देखिए ये वाला ऑडियो लिखा है। ऑडियो केबल को हम ऑडियो में लगा देंगे। इसके बाद ये देखिए USB केबल है, USB केबल को हम USB कनेक्टर में लगा देंगे। ये देखिए USB कनेक्टर यहाँ पे लिखा है, USB में लगा देंगे। उसके बाद देखिए ये फ्रंट पैनल का मेरा जो LED लाइट है और दो स्विच है, एक तो पावर स्विच होगा, एक रिस्टार्ट होगा। तो मेरा ये देखिए ये पावर स्विच है। पावर स्विच को ये जो फ्रंट पैनल का जो कनेक्टर है इसमें लिखा आता है। तो पावर स्विच मेरा इधर है, इस केबल को लगा दिया। इसके बाद देखिए रिस्टार्ट वाला रिस्टार्ट है, तो पावर स्विच का ऑपोजिट में हम रिस्टार्ट लगाएंगे, बिल्कुल ऑपोजिट में। तो पावर स्विच के पास मेरा जो पावर LED का लाइट होगा, मैं उसको लगा देंगे। देखिए ये वाला पावर LED है, पावर LED का लाइट है। लाइट का जो कनेक्टर होता है ये है, तो पावर LED का कनेक्टर लगा देंगे। पावर जो स्विच का कनेक्टर है उसका बिल्कुल पास ही में, उसी के ऑपोजिट में हम हार्ड डिस्क LED को लगा देंगे। ये हार्ड डिस्क LED है, तो हम ऑपोजिट साइड में हार्ड डिस्क LED को लगाएंगे। अभी देखिए मेरा जो SMPS का कनेक्टर है, मैं अभी खुला नहीं है इसको। SMPS को कनेक्टर को मैं खोलता हूँ एक बार। SMPS का कनेक्टर खोलता हूँ। ये जो लंबा वाला कनेक्टर है, इसको हम देखिए ये जो लंबा वाला पोर्ट है मदरबोर्ड में, हम इसको बिठाएंगे। उसके बाद एक 4 पिन का पोर्ट आता है, 4 पिन का यही पोर्ट, इसको हम मदरबोर्ड में देखिए ये भी एक पोर्ट है, तो हम 4 पिन को कनेक्टर में लगा देंगे। मदरबोर्ड में तो हो गया। अभी हम हार्ड डिस्क लगाएंगे।
तो अभी मेरे पास SSD है, मैं SSD को इंस्टॉल करता हूँ। मेरा हार्ड डिस्क SSD दोनों सेम प्रोसेस है, तो इसीलिए हम SSD को लगाते हैं। SSD लगाने से मशीन ज़्यादा फास्ट होगा, तो इसीलिए हम SSD लगाते हैं। हम जो कैबिनेट है उस पर हम एडजस्ट कर देते हैं। मेरा SSD फिट हो गया, इधर देखिए मेरा SSD बिल्कुल फिट हो गया। तो अब हम SMPS का एक कनेक्टर को हम, ये वाला SMPS का पावर कनेक्टर है, SSD को पावर डाल देंगे। तो SMPS का पावर SSD में मैंने डाल दिया। उसके बाद शाटा केबल है, ये शाटा केबल को हमको मदरबोर्ड के साथ लगाना होता है। मदरबोर्ड टू SSD एक कनेक्टर, दूसरा कनेक्टर मैं मदरबोर्ड में लगा देता हूँ। ये देखिए शाटा पोर्ट है, तो मैं इसमें लगा देता हूँ। उसके बाद जो केबल है, ये केबल को एक साथ टाइट करके इसको बांध लेते हैं। तो मेरा असेंबलिंग बिल्कुल एकदम रेडी है, एकदम कंप्लीट है। अभी हम इसको कवर को लगा देंगे। 2 स्क्रू है, एक स्क्रू है इधर। मेरा असेंबलिंग बिल्कुल हो गया। मेरा CPU बिल्कुल एकदम फिट है। देखिए CPU पूरा एकदम रेडी हो गया। तो हम लोग आसानी से ऐसे असेंबलिंग कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव ए नाइस डे। विजिट आवर डिस्क्रिप्शन फॉर एनी प्रोडक्ट रिलेटेड क्वेरी। फ्रेंड, ये चैनल को आप सब्सक्राइब करने मत भूलिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक बार लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकॉन को एक बार क्लिक कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।